हेलो, गुड मॉर्निंग। आज हम ओके लाइफ केयर के एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट ग्लो के बारे में बात करेंगे कि ग्लो हमें क्यों लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, ग्लो हमारे लिए क्यों ज़रूरी है और इसे कौन कौन ले सकता है। तो आइए चलते हैं अपने टॉपिक पे। अगर मैं ग्लो की बात करूँ तो ग्लो का इतिहास हज़ारों साल पुराना है। अंग्रेजी दवा तो अभी कुछ 100 या 200 सालों से आई है। हमारे पूर्वज हज़ारों सालों से ग्लो का इस्तेमाल गंभीर बीमारियों में भी करते थे, जैसे म्यादी बुखार, मलेरिया, खांसी, जुकाम और बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें। उसके लिए ग्लो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद थी। आज अगर मैं बात करूं तो अगर किसी को बुखार की प्रॉब्लम होती है, म्यादी बुखार या और बहुत सारी चीज़ें, तो अंग्रेज़ी दवा का हम लोग सेवन ज़्यादा करते हैं। अंग्रेज़ी दवा क्या होता है, उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीबायोटिक्स मिलाया हुआ होता है, जो हमारी बॉडी को तुरंत इमीडिएट फ़ायदा तो करता है, लेकिन हमारे इम्यून पावर को धीरे धीरे वो कम करता है, जिससे हमारी इम्यूनिटी पावर लो हो जाती है और फिर हमें और ज़्यादा से ज़्यादा बीमारियां होने लगती हैं। हमारी बॉडी और जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा बीमारियों को अपनी तरफ आकर्षित करती है। अब मैं बात करूं कि ग्लोए क्या है। ग्लोए जो है एक नीम का पौधा होता है, उसके पास में इसकी जड़ निकलती है, तो उससे ये ग्लो बनाया जाता है। इंडिया के अंदर तो कई सारी कंपनीज ग्लो का मतलब प्रचार प्रसार करती हैं, और इंडिया की एक बहुत ही फेमस कंपनी है, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहूँगा, कई 100 करोड़ रुपए का अकेले टर्नओवर उसका सिर्फ ग्लो का है। और मैं अब अगर ओके लाइफ की ग्लो की बात करूँ तो इसमें और बाकी ब्रांड की ग्लो में फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये 100% आयुर्वेदिक और ऑर्गेनिक है, ऑर्गेनिक तरीके से बनाई गई है। जो बाकी के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, हो सकता है उसमें थोड़ा बहुत कुछ मात्रा कुछ और चीज़ों की मिली हुई हो, क्योंकि 100% सर्टिफाइड है। और अब मैं बात करूं कि ग्लो किस किस चीज़ में हम दे सकते हैं। किसी को म्यादी बुखार है, किसी को मलेरिया है, किसी को डेंगू है, या किसी की प्लेटलेट्स कम है, किसी को लंबे समय से खांसी, सर्दी, ये सारी की सारी बीमारियां हमारी इम्यूनिटी सिस्टम जो होता है, इम्यून पावर, उसके वीक हो जाने से होती है। तो ग्लो का सबसे महत्वपूर्ण काम यही है कि वो हमारी इम्यून पावर को बढ़ाता है, और जिसकी भी इम्यून पावर बढ़ी हुई होगी तो उसे ये छोटी मोटी बीमारियां उससे दूर रहेंगी, चाहे वो बुखार हो, चाहे वो सर्दी जुकाम हो, कुछ भी हो। तो ग्लो आज हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और ग्लो का इस्तेमाल अगर हम ओके लाइफ की ग्लो की बात करें तो आज बहुत तेज़ी के साथ हो रहा है। मैंने कई लोगों से इसके रिजल्ट भी लिए हैं और काफ़ी लोगों से मैंने इसके बारे में पूछा है, तो उन्होंने इसके हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट ही बताए। इसे बच्चे भी ले सकते हैं, बच्चों की डोज थोड़ी कम कर दी जाती है, आप आधी टैबलेट दे सकते हो उन्हें शाम सुबह, जिनकी उम्र लगभग 8-10 साल से ऊपर है। और जो यंग हैं वो 1 या 2 टैबलेट ले सकते हैं, और जो थोड़े से 40-50 के ऊपर हैं तो वो 1 या 2 टैबलेट खाने के बाद ले सकते हैं। और ये बुखार वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो मैं आप लोगों से ये सजेस्ट करूँगा कि एक बार आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करके देखिए। थैंक यू।